ये कहानी एक सपने की जो बड़ा नहीं था पर हौसला बहुत बड़ा था। लोग कहते हैं ट्रक छोटा है, पर मैं जानता हूँ सपने साइज देखकर नहीं, मेहनत देखकर पूरे होते हैं। बेटा थक जाता होगा रोज इतनी मेहनत करके। बापू, थकन से ही तो कल की ताकत बनती है। अरे इस छोटे ट्रैक्टर से क्या खेती करेगा, सपने बड़े हैं। एक दिन यही छोटा ट्रैक्टर मेरी पहचान बनेगा। सब कुछ खत्म हो गया क्या? नहीं बेटा, जो गिरकर भी खड़ा हो जाए वही सच्चा किसान होता है। जिसने हार मानी होती वो आज मिसाल नहीं बनता। भाई तू तो सच में हीरो निकला। मैं हीरो नहीं, सिर्फ मेहनती किसान हूँ। याद रखना, मशीन छोटी हो सकती है पर सपना कभी छोटा नहीं होता। फिर मिनी ट्रैक्टर रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है।